आज मैं आपको चाइना का 10 HP का ड्राइव रिपेयर करना सीखा। इसमें ऑलरेडी IGBT खराब था, जो कि हमने ऑलरेडी डिसोल्डिंग करके रखा हुआ है। और इसमें पावर सप्लाई, गेट ड्राइवर और IGBT 3 का इशू है। तो ये तो IGBT हमने निकाल के रखा है, और ये है गेट ड्राइवर, ठीक। और ये इसका पावर सप्लाई का एरिया है। हम इसको रिपेयर करेंगे, उसके बाद आगे का वीडियो देते हैं। थैंक यू।